ज़्यादातर क्या होता है जब मौसम बदलता है तो आपको ऐसी आवाज़ें अक्सर सुनने के लिए मिलती हैं। मौसम है वो बदलना तो नहीं छोड़ेगा और मौसम का बदलना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो इन आवाज़ों को हम पूरी तरह से तो ख़त्म नहीं कर सकते हैं, लेकिन इनके लिए एक ऐसा इलाज है जो इलाज आपके किचन के अंदर ही है। जी हाँ, बात कर रही हूँ आपके घर के किचन के मसालों की। तो आज इन मसालों की हेल्प से मैं जो बनाने जा रही हूँ वो है कफ कैंडी। लेकिन सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिलें। तो चलिए हम अपनी कफ कैंडी बनाना शुरू करते हैं। कफ कैंडी बनाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है। अब उसमें हम ऐड करते हैं 1 कप चीनी। जितनी हमने चीनी लेनी है बिल्कुल उसका आधा हमने पानी लेना है। तो हमने 1 कप चीनी ली थी तो आधा कप पानी लिया है। अब इसमें ऐड करते हैं हम 4 लौंग। लौंग जो होती हैं बहुत अच्छी होती हैं, हार्ट के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं, आपको सर्दी खांसी से बचाए भी रखती हैं ये। अब इसमें ऐड करते हैं थोड़ी सी काली मिर्च। अब इसमें डाल लेते हैं हम थोड़ा सा हनी। हनी की क्या है, बच्चे ऐसे भी उंगलियां मार मार के उसको चाटते रहते हैं, बड़ा टेस्टी लगता है। अब हमने इसमें ऐड किया है जिंजर पाउडर। अगर आपके पास जिंजर पाउडर नहीं है तो आप जिंजर को क्रश करके उसका जूस निकाल के भी इसमें डायरेक्ट डाल सकते हो। आधी चम्मच इसमें ऐड करते हैं हम हल्दी। अब इसमें ऐड कर लेते हैं छोटी इलायची का पाउडर। उससे क्या होता है कि एक स्मेल भी बड़ी अच्छी आती है और उसमें ठंडक भी होती है जो आपके गले को एकदम फ्रेशनेस देगी। इसको हम अच्छी तरह से चम्मच से मिक्स कर लेते हैं। अभी हमने इसको गैस पे नहीं रखा है, अभी हम इसे ऐसे ही मिक्स कर रहे हैं। सारी चीज़ें इसमें मिक्स कर लेते हैं हम। लीजिए हमारा जो पैन है वो गैस पे चढ़ चुका है। हमने अपनी गैस को मीडियम रखा हुआ है। अब हम इसे चलाते चलाते पकाएंगे। बीच बीच में हमने इसे चलाते रहना है जिससे ये जो शुगर है ना ये नीचे लगे ना। इसकी एक अच्छी सी चाशनी तैयार कर लेनी है आपने। देखिए 10 मिनट हो गए हैं, जो हमारी चाशनी है बिल्कुल एकदम गाढ़ी उसमें आ गई है, जमने की प्रोसेस में आ चुकी है ये। अब हम क्या करते हैं, जो हमने लौंग डाली थी ना उनको हम निकाल देते हैं। देखिए हमारी जो चाशनी है कितनी गाढ़ी हो गई है। तो हमें बिल्कुल ऐसी ही चाशनी चाहिए। अब हम अपनी गैस ऑफ कर देते हैं। मैंने एक बटर पेपर लिया है। अब उस बटर पेपर पे हम एक एक करके अपनी चाशनी की ड्रॉप्स गिराते हैं। देखिए हमारी सारी ड्रॉप्स डल चुकी हैं। एक ड्रॉप गलती से मिक्स हो गई है। क्या था, जो बटर पेपर है ना वो बटर पेपर थोड़ा सा ऊंचा था, उसकी वजह से वो उसमें मिक्स हो गई। कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे हम बाद में कट कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा पाउडर शुगर डाल देते हैं। पाउडर शुगर से क्या होगा कि जो ये हमारी ये ड्रॉप्स है ना ये बहुत जल्दी ईजिली तरीके से बटर पेपर से निकल जाएंगी। सारी ड्रॉप्स पर हमने पाउडर शुगर डाल दी है। अब हम इसको सूखने देते हैं जब तक ये अच्छी तरह से जम ना जाए। हमने इसको हाथ नहीं लगाना है क्योंकि हमने इनको स्टोर करके रखना है। स्टोर करने के लिए क्या है कि इनका अच्छी तरह से जमा हुआ होना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये हमारी सूख गई हैं अच्छी तरह से, 1 घंटा लगा। अब हम इनको एक एक करके बटर पेपर से निकाल लेते हैं। देखिए कितनी आसानी से निकल कर आ रही हैं ये। देखिए सूख गई हैं तो इसकी आवाज़ भी आ रही है। देखिए कितनी अच्छी हमारी ये ड्रॉप्स बनकर तैयार हुई हैं। बहुत मोटी भी नहीं है, बहुत पतली भी नहीं है, अच्छी हैं। तो बस आप इनको चलते फिरते जब भी आपको याद आ रही है ये तो आप एक उठा लें और खा लें। तो देखिए हमारी कफ कैंडी बनकर तैयार हो गई हैं, बहुत अच्छी तैयार हुई हैं। मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगी कि आप ये कैंडीज़ घर पर हमेशा बना कर रखें, बहुत अच्छी रहेंगी। तो चलिए हेल्दी रहिए, स्वस्थ रहिए
अपने आप को बीमारियों से बचाए रखिए। फेसबुक पे मेरे पेज को लाइक और यूट्यूब पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम ऐसे ही किसी और नई वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।